अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। मैं आपकी दुआ से बहुत अच्छी हूँ। और देखिए माशाअल्लाह आज पूरे 24 दिन का हो गया है हमारा मुर्गा हमारे फार्म में, और आप लोगों की दुआओं से इसका वज़न निकल कर आया है 1 किलो 20 ग्राम, और इंशाल्लाह आगे भी हो जाएगा। बस आप लोगों से दुआ की गुजारिश है कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे कारोबार में तरक्की दे, मेरी मेहनत रंग लाए, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। बस आप लोगों से दुआ की गुजारिश है। चलिए फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।